I hope you all are having a good day. So I am Ricky and this is my first video. और आप देख सकते हैं ये है वो बोट जो हम लोग ने बनाया है। चलिए इसका कुछ फीचर्स जान लेते हैं। सो ये है पावर स्विच पीछे लगाया है, ये है लाइट, पावर लाइट, एंटीना, LDR सेंसर। इसको मतलब ऐसे लगाना है, नहीं तो ये सेंस नहीं करेगा। और ये मैंने चार्जिंग के लिए लगाया है। और आपको अगर आपको इसके बारे में जानना है कि कैसे बनाते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, ठीक है। बाकी कुछ खास नहीं है। यहाँ लाइट है, लाइट 4 लगाए हैं, एक इस साइड में 2, 3 और 4। चलिए गाइस टेस्ट करते हैं। ओके गाइस, देखिए हम लोग ने ये जगह चुना है क्योंकि आप इसका ब्यूटी देख सकते हैं, मतलब कितना अच्छा है इसका ब्यूटी, ठीक है। हवा भी बहुत अच्छा है, एकदम पॉल्यूशन फ्री। ठीक है गाइस, चलो इसको रख देते हैं। गाइस ओके, in count of 3, 2, 1, go. गाइस तो ये जो बोट है, ये बोट आप लोग क्लास 12 का प्रोजेक्ट के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि इसमें LDR का एप्लीकेशन है। और LDR का एप्लीकेशन ही एक प्रोजेक्ट है क्लास 12 में जो हम लोगों ने इस बोट में लगाया है। अच्छा, ये LDR का सर्किट जो है ना वो रात में चलेगा। एक वीडियो कर देंगे, आप लोग देख लीजिएगा। It's coming और आ गया है। दोस्तों हाँ, आ गया हम लोग का ये बोट, देखिए सही सलामत है। अगर आप लोगों को हम लोग का वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, और अगर कुछ एडवाइस देना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। बाय बाय। द डे वेंट ऑसम एंड मेहनत भी बहुत हुआ यार, तो लाइक तो बनता है, लाइक कीजिएगा। और थैंक यू फॉर योर प्रीशियस टाइम। बाय बाय।